नमस्कार। जिस तेजी से आज कोरोना वायरस का इन्फेक्शन चारों ओर फैल रहा है, हमें अपना और अपने परिवार की सुरक्षा का बहुत ध्यान रखना है और उसके लिए स्वास्थ्य के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सोचना है। आज मोनिशास मंत्रा के वी केयर कैंपेन में हम सुजोग थेरेपी के एक बहुत ही सिंपल ट्रीटमेंट आप सबके साथ शेयर करने वाले हैं खांसी के लिए। सबसे पहले हम कलर थेरेपी के साथ स्टार्ट करेंगे। किसी भी पैर के तलवे के जो अंगूठे का जॉइंट है उस पर हम डार्क ब्लू या ब्लैक कलर से मोटी लकीर बनाएंगे। उसके बाद हम सीड थेरेपी करेंगे, जिसमें 7-8 मूंग के दाने एक पट्टी पे चिपकाएंगे और उस पट्टी को उस कलर्ड जॉइंट पर हम चिपका देंगे। आप रात भर इसको रख सकते हैं, दिन में भी 7-8 घंटे रख सकते हैं, जब तक आपकी खांसी को राहत मिलती है। हम इसे सुजोग थेरेपी में खांसी का जादुई नुस्खा मानते हैं। आजमा के तो देखिए और साथ ही में गर्म पानी पीते रहिए। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। आप अपने परिवार का और अपना खूब ध्यान रखिए और मुस्कुराते रहिए।